अर्जुन पान गोपिका गर्भयति रावण को भारो तमोसो कोई न धन धाड़ो भुजा पे पीसौ कटियई मारे सकिन अर्जुन बान भुजा पे पीसौ कटियई मारे सकिन अर्जुन पान गोपिका भीलन लूटी अंदाज लगा वो वही अर्जुन जिसकी धनुष की टंकोर से गर्भिणियों के गर्भ गिर जाते थे। गोपिका भीलन ने लूट ली। एक बाण कामनाएं कर रहा हो। इधर मेरे भागवत बंधुओं पांडवा हिवारे के लिए चले जाते मैया द्रौपदी को साथ में लेकर के। श्री सुखदेव जी महाराज समझाते हैं वही 7वें दिन तक्षक जीवित होकर के और महाराज परीक्षित के लिए डसने के लिए चला है। इधर बासिक की बिटिया नवल दे आज राम सुमिर